देख सकते हैं अब ये वाशर आराम से इसमें घुस गया है, आराम से फ्री है। इसका हम लोग ये तीनों वायर चेंज किए हैं कॉइल का, क्योंकि इसका जो वायर था आपको दिखाते हैं कट गया था। इसका जो भी वायर, ये इसका वायर सब था जो कि कट गया था। रेड और ब्लू के जगह रेड ब्लू लगाए हैं, और येलो वायर ना होने के कारण इसके जगह कॉमन में ब्लैक वायर लगा चुके हैं, और बढ़िया से पाइपिंग करके बढ़िया से इसको लगा दिए हैं। देखते हैं अब इसको सेट करते हैं।